Hello students, through this video I am going to explain you a poem Don't Give Up written by Phoebe Carey. This poem has been given in your English fairy book. Don't give up means don't lose your heart and don't stop trying. कोशिश करना नहीं छोड़ना चाहिए, हमेशा ट्राई करते रहना चाहिए और उदास नहीं होना। अगर हम कोई काम कर रहे हैं और हमें सक्सेस नहीं मिला, हम फेल हो गए, तो हमें हार के कोशिश करना नहीं छोड़ना चाहिए और ना ही उदास होना चाहिए। हमें हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए और सक्सेस हमें एक न एक दिन ज़रूर मिल जाएगा। Phoebe Carey was an American poetess. She was born in the year 1824 and died in the year 1871. And she has written so many poems, and those poems were published in a book named Poems and Paradise and Poems of Faith, Hope and Love. She was best known for the musical quality in her poems. तो ये पोइटेस है, अमेरिकन पोइटेस है, 1824 से 1871 तक। 1824 में बर्थ हुआ था इनका और 71 में डेथ हो गया। और इनकी जो पोएम्स है, इन्होंने बहुत सारे पोएम्स लिखे और इनके पोएम्स पोएम एंड पैराडाइज, बुक का नाम है पोएम एंड पैराडाइज एंड पोएम ऑफ फेथ, होप एंड लव, इन दोनों बुक में इनकी जो भी पोएम्स है वो सब पब्लिश्ड हुए। और इनके पोएम्स में राइमिंग स्कीम आपको मिलेगा। इसका मतलब ये है कि इनके जो पोएम्स है उन्हें गाया जा सकता है। थ्रू दिस पोएम द पोएटेस गिव्स मैसेज दैट द फेलियर शुड नॉट बिकम एन ऑब्स्टिकल फॉर अचीविंग आवर गोल्स इन लाइफ। जो फेलियर है, अगर हम फेल हो जाते हैं तो वो रुकावट नहीं बनना चाहिए। हमारे गोल, जो भी हमारे लाइफ में जो गोल होते हैं, जो हमारे ड्रीम होते हैं, उनको अगर हम पूरा करने में अगर हम फेल हो जाते हैं तो हमें रुकना नहीं चाहिए, हार नहीं मानना चाहिए। इफ़ यू हैव ट्राइड एंड हैव नॉट वॉन, in first line of this poem, poetess says that if you are trying to achieve your goal but you did not won, अगर आप ट्राई कर रहे हैं, आपका कुछ गोल है, आपने कुछ ड्रीम देखा है, सपना देखा है और उस सपने को पूरा करने के लिए आप ट्राई कर रहे हैं, लेकिन अगर आप फेल हो जाते हैं, आप उसमें जीत हासिल नहीं कर पाते हैं, देन नेवर स्टॉप फॉर क्राइंग। तो आपको रोना नहीं चाहिए। यू शुड नॉट स्टॉप ट्राइंग एंड शुड नॉट सिट एंड क्राई। आपको कोशिश करनी नहीं छोड़नी चाहिए और ना ही उसके लिए रोना चाहिए कि आप फेल हो गए। ऑल दैट्स गुड एंड ग्रेट इज़ डन जस्ट बाई पेशेंट ट्राइंग। सो थ्रू these lines, poetess says to be patient and never give up our efforts. She also said that we should not be disheartened by our failures. पोइटेस यहाँ पे कह रही है कि हमें बहुत ही धैर्य के साथ हार्ड वर्क करना चाहिए टू अचीव आवर सक्सेस, टू अचीव आवर गोल। अगर हम अपना गोल अचीव करने में फेल हो जाते हैं तो हमें दुखी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अच्छा और महान काम इजीली नहीं होता है। महान काम करने के लिए हमें बहुत ही धैर्य के साथ, बहुत ही पेशेंस के साथ, टॉलरेंस के साथ ट्राई करना चाहिए। पेशेंस का मतलब है टॉलरेंस, धैर्य। सो फीबी कैरी इज़ अ nature-loving poetess. So in next two stanza, she has given example of a young bird and a strong tree. Though young birds in flying fail. So in second stanza of the poem, poetess has given example of young birds.
छोटे बर्ड्स की, जो बेबी बर्ड्स है उनका एग्जाम्पल देती है पोइटस. एंड सी सेज दैट दे व्हेन दे आर लर्निंग टू फ्लाई दे फेल. जब वो लर्न करती, मतलब जब वो उड़ना सीखती हैं, तो वो बार बार गिरते रहती हैं, बार बार उड़ने में नाकामयाब रहती हैं. Still their wings grow stronger, but each time when they try to fly, they falls, but they never give up and again they tries. और each time जब वो फ्लाई करती है, उड़ने की कोशिश करती है, वो गिर जाती है, लेकिन वो उड़ने की कोशिश करना नहीं छोड़ती है और फिर से वो ट्राई करती है, फिर से वो उड़ने की कोशिश करती है. एंड इन दिस वे दे आर ट्राइंग अगेन एंड अगेन एंड ईच टाइम देयर फ्लाइट इज़ हायर. और इसी तरह से अगेन एंड अगेन बार बार वो ट्राई करती है उड़ने की, और हर बार वो पहले जितनी ऊंचाई तक उड़ती थी उससे और ज़्यादा ऊंचाई तक उड़ पाती है. एंड द नेक्स्ट टाइम दे कैन कीप अप अ लिटिल लॉन्गर. और पहले जितने देरी तक वो उड़ पाती थी उससे और थोड़ी ज़्यादा देरी तक वो उड़ पाती है. और उनके जो विंग्स हैं वो और स्ट्रॉन्ग होते जाते हैं. एंड एट लास्ट दे लर्न टू फ्लाई हाई. और आखिरी में वो एकदम ऊंचाई पे उड़ना सीख जाती हैं. Though the sturdy tree has known. So in third stanza, poetess give example of a strong tree. Sturdy tree means strong tree. Many a wind that bowed her. Bowed means bend. So when there is a storm means strong wind. When very strong wind is blowing, मतलब तूफान आता है, then tree faces the storm. And it is very tough situation for the strong tree to face such a strong wind. वो बहुत ही टफ सिचुएशन होता है ट्री के लिए, क्योंकि बहुत ही तेज हवा चलती है. और बट व्हेन स्ट्रॉन्ग विंड इज़ ब्लोइंग एंड बेंडिंग द ट्री, और वो जो तेज़ हवा चलती है वो क्या करती है, ट्री को बेंड कर देती है, ट्री को झुका देती है. She has risen again and grown, loftier and prouder. Loftier means higher, taller. So each time after bending, again it rises up and grow higher and stands proudly. तो each time जब storm आता है और पेड़ को झुका देता है, बेंड कर देता है अपनी तेज हवा से, लेकिन जब हवा रुक जाती है, स्टॉर्म समाप्त हो जाता है, तब फिर से ट्री अपने पोजीशन पे आ जाता है, फिर से ट्री सीधा हो जाता है. जो पहले हवा के कारण बेंड हो गया था वो अब सीधे खड़ा हो जाता है, टॉलर और हायर दिखने लगता है, और इट स्टैंड प्राउडली, और गर्व के साथ खड़ा रहता है. If by easy work you beat, who the more will prize you? Here meaning of beat is to win, and meaning of prize is value. So in this fourth stanza, the poetess tells us that if we get success or if we get victory easily, then it will not bring happiness. It will become वैल्यूलेस. अगर हमें सक्सेस ईज़िली मिल जाता है, बिना किसी मेहनत के अगर सक्सेस मिल जाता है, बिना किसी संघर्ष के अगर सक्सेस हम हो जाते हैं, सक्सेसफुल हो जाते हैं, तो वो सक्सेस हमें उतनी खुशी नहीं देगा, वो हमें वैल्यूलेस लगेगा. गेनिंग विक्ट्री फ्रॉम डिफीट, दैट्स द टेस्ट दैट ट्राइज यू. So poetess says that the taste that really tries us is when we gain victory from our defeat. जब हम बार बार फेल होते हैं और फिर उसके बाद हम
सक्सेसफुल होते हैं तो वो विक्ट्री हमें बहुत खुशी देती है, हमें उस विक्ट्री से बहुत खुशी मिलती है. सो थीम ऑफ दिस पोएम इज़ टू नेवर स्टॉप आवर एफर्ट, आवर हार्ड वर्क, नो मैटर वॉट आवर फेलियर्स मे बी. हमें कभी भी अपना हार्ड वर्क नहीं छोड़ना चाहिए, हार्ड वर्क हमेशा करते रहना चाहिए इन ऑर्डर टू गेट आवर सक्सेस. भले ही हम कई बार उसमें फेल हो जाएं, लेकिन फिर भी हमें हार्ड वर्क करते रहना चाहिए सक्सेसफुल होने के लिए. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस पोएम. थैंक यू.